नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू नेट दीक्षा। तो दोस्तों मान के चलता हूँ आप अपने घर में या फिर जहाँ पे भी हो, आप आपके मोबाइल फोन के हॉटस्पॉट शेयर करके आप आपके कंप्यूटर या फिर डेस्कटॉप लैपटॉप इंटरनेट में यूज करते हो। सो अचानक से ऐसा होता है कि आपके जो है सिस्टम के वाईफाई वो काम नहीं कर रहा है। कई बार ऐसा होता है, ड्राइवर आउटडेटेड हो जाता है या फिर पुराना सिस्टम में बहुत ज्यादा ऐसा समस्या आ जाते हैं। सो ऐसा सिचुएशन में आपके पास अगर वो वायर वाले केबल वाले इंटरनेट कनेक्शन आपके पास वो ऑप्शन नहीं है, तो आपके मोबाइल फोन स्मार्टफोन का इंटरनेट कैसे आप आपके कंप्यूटर लैपटॉप में शेयर करेंगे। तो उसके लिए बाय डिफॉल्ट सभी स्मार्टफोन में, चाहे 3000 का लो और 30,000 का लो, सभी फोन में बाय डिफॉल्ट एक सेटिंग आता है। उसको यूज करके आप डेटा केबल के जरिए आपके कंप्यूटर हो, डेस्कटॉप हो, उसमें लैपटॉप हो, जो भी है उसमें आप आपका इंटरनेट शेयर कर सकते हो। तो वही मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। तो ये वीडियो मैं आपको क्यों बना के दिखा रहा हूँ, ऐसा वीडियो पहले से यूट्यूब में पड़ा है बहुत सारे। तो एक्चुअली लास्ट वीक मैंने एक वीडियो डाला था कि वाईफाई नेटवर्क अगर काम नहीं कर रहा तो उसको कैसे रिपेयर करना है, बट रिपेयर करने के लिए भी उसको इंटरनेट कनेक्शन का जरूरत पड़ते है। कमेंट सेक्शन में हमारे कोई यूजर ने कमेंट किया था, तो उसको मैंने रिप्लाई दिया कि आप अपना मोबाइल जो डेटा प्लान है उसको शेयर करो यूएसबी केबल से, बट उससे वो संतुष्ट नहीं हुआ, बट उनको समझ में नहीं आया। तो मैं सोच रहा था क्यों ना उन वीडियो बना के बता दिया जाए। इस वीडियो बनाने के पीछे यही मोटिव है। तो चलिए हम आपको अभी बताते हैं। तो हमारा अभी लैपटॉप आपके सामने है और यहाँ पे आप देख पा रहे हो इंटरनेट यहाँ पे कनेक्शन नहीं है, तो यहाँ पे नो इंटरनेट। सो हम अभी अपना मोबाइल का जो है इंटरनेट शेयर करेंगे डेटा केबल से। तो चलिए देखते हैं कैसे। तो उसके लिए आपके डेस्कटॉप लैपटॉप जो भी है उसमें आप इस तरीके से डेटा केबल कनेक्ट कर ले। जैसे कि आप मेरा केस में देख रहे हो, ये मेरा डेटा केबल ऑलरेडी कनेक्ट है, आप देख पा रहे हो। तो सिंपली मैं अपना फोन में इसको प्लग करूंगा, कर दिया। उसके बाद जाएंगे सेटिंग में। ये ऑप्शन दोस्तों होगा सब भी स्मार्टफोन में, आपको ऊपर में से हो सकता है ऑप्शन, बट यही पे मिलेगा, आपको ढूंढना है। तो मेरा रियलमी का फोन है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है आपको सेटिंग में आके, आधार वायरलेस कनेक्शन दिख रहा है, तो इसमें जाना है। और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है यूएसबी थ्रेडिंग, तो इसको सिंपली ऑन कर देना है। तो जैसे ही ऑन करेंगे आप अभी डेस्कटॉप के कंप्यूटर के आप स्क्रीन में देखेंगे, यहाँ पे नेटवर्क सेगमेंट में जो नेटवर्क के सिग्नल जहाँ पे दिखाते हैं लोगो, वहाँ पे एक नेटवर्क कनेक्टेड इंटरनेट एक्सेस करके दिखा रहा है। तो चलिए अब हम अभी देखेंगे ये इंटरनेट हमारा यहाँ पे ब्राउज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मतलब इंटरनेट चल रहा है कि नहीं चल रहा है, आपको ताकि पूरा तसल्ली हो जाए कि हाँ इस तरीके से भी इंटरनेट यूज किया जा सकता है। ये बहुत सारे लोगों को पता है, बहुत लोग यूज भी करते हैं इस तरीके से, मैं भी यूज करता हूँ कभी कभी। तो देखिए ये कनेक्ट है। तो दोस्तों क्या है, अगर आप आपके नेटवर्क सिग्नल स्ट्रेंथ कम रहेगा तो एक बार आपके जो है वाईफाई कनेक्ट नहीं होता है। तो अगर कितना भी कम सिग्नल हो, वीक हो, आप अगर केबल से कनेक्ट करेंगे इस तरीके से डेटा केबल से, आप तो आपका सिस्टम में इंटरनेट चलना ही चलना है। सो इस तरीके से हम भी कभी कभी यूज करते हैं। तो देखिए ये चल गया। सो गाइस, उम्मीद करते हैं ये छोटी सी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और आपके मन में किस तरह के डाउट सवाल सुझाव क्वेरी रहेगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं हमें, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। थैंक यू वेरी मच।